बिल्ली दौड़ के चूहे के बिल के पास जाती है। वह छोटे से छेद से अपने हाथ को अंदर डालती है और जादुई बिल्ली को पकड़ लेती है। बिल्ली अपने आंखों को घुमाती है और उसको अपने बस में कर लेती है। इसके बाद वह बड़ी बिल्ली के अंदर घुस जाती है और उसके अंदर से चूहा और चिड़िया निकाल देती है। इसके बाद मछली रानी भी बाहर आ जाती है। बिल्ली बाहर निकलती है और आपने जादू को जैसे ही हटाती है, बड़ी बिल्ली उड़ के दीवार से टकरा जाती है।